أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا وشفيعنا أبي القاسم محمد. ولعنة الله على أعدائهم أجمعين من يومنا هذا إلى يوم الدين. أما بعد، فقد قال الله سبحانه تبارك وتعالى في كتابه المبين، وهو أصدق الصادقين: ولا تلبسوا الحق بالباطل فتكتموا الحق وانتم تعلمون. ارشاد پروردگار عالم ہے کہ اور حق کو باطل میں نہ ملاؤ اور حق کو نہ چھپاؤ جبکہ تم جانتے ہو. حضرات، سلسلہ کلام ذہن عالی میں ہوگا، ہمارے آپ کے درمیان جو گفتگو شروع ہوئی ہے وہ یہ ہے کہ رسول کا حق اور رسول کے خاندان والوں کا حق، چاہے وہ رسول کے بزرگ ہوں یا رسول کے خرد ہوں، رسول کے بعد والے ہوں. تاریخ نے ان کے ساتھ انصاف نہیں کیا اور ان کے حق کو چھپایا اور ان کے معاملات و واقعات کو غلط طریقے سے پیش کیا، اور اسی بنیاد کے اوپر نظریے بنے، خیالات بنے لوگوں کے، اور اکثریت نے اسی کو صحیح سمجھا. لہذا ضرورت اس بات کی ہے کہ آج کی دنیا میں جب کہ کوئی طاقت کا دباؤ نہیں ہے اور کوئی حکومت کی طرف سے زبردستی نہیں ہے اور انسان اپنی تحقیق اور اپنی ریسرچ کے سلسلے میں آزاد ہے، کیوں نہ ہم ان واقعات کو دوبارہ غور سے دیکھیں کہ اس کے اندر صحیح کتے ہیں اور غلط کتے ہیں. یہ ہے کل تھیم اس بیان کا جو مجھے آپ کی خدمت میں برابر میں پیش کروں. کل میں نے آپ کی خدمت میں دو تین بزرگ ہستیوں کا تذکرہ کیا، جناب ابو طالب کا تذکرہ کیا کہ ان پر الزام کفر لگایا گیا کہ وہ کافر تھے، اور بی بی خدیجہ کا تذکرہ کیا کہ ان کی شخصیت کو 40 سال کا کہہ کے مجروح کرنے کی کوشش کی گئی جبکہ یہ بات خلاف واقعہ ہے اور تحقیق کے خلاف ہے. آج مجھے آپ کے رسول سے کے سلسلے میں بات کرنا ہے. آج رسول کی بات ہوگی، کل سے آل رسول کی بات شروع کی جائے گی. آج رسول کے سلسلے میں بات کرنا ہے کہ جن کا ہم کلمہ پڑھتے ہیں اور جن کو ہم رسول مانتے ہیں، اور رسول ہی نہیں مانتے ہیں خالی بلکہ 1,24,000 رسولوں کا سردار مانتے ہیں. سردار انبیاء ہیں، خاتم الانبیاء ہیں، اور آپ ہی کی وجہ سے کائنات کی تخلیق ہوئی اور آپ ہی کی وجہ سے دنیا بنائی گئی، آپ ہی کی وجہ سے سلسلہ ہدایت قائم کیا گیا. اللہ نے سب سے پہلے آپ کے نور کو خلق کیا. یہ سب باتیں جو ہیں اپنی جگہ کے اوپر، اس سلسلے میں میں ایک ایک بات کا تجزیہ کر کے آپ کے سامنے پیش کرنا چاہتا ہوں، انالیسس. سب سے پہلی تاریخ کی غلط فہمی یہ ہے کہ اس نے رسول کے خاندان کو کافر کہا.
पहली जबरदस्ती आदमी का तस्करा होता है तो उसके खानदान का जिक्र होता है, किस खानदान से बिलोंग करता है। रसूल के खानदान को काफिर कहा गया। ये चीज क्यों कही गई ये तो अल्लाह बेहतर जाने, बाकी हम ये जानते हैं कि इस्लाम आने के बाद पहली हुकूमत जो बनी और पहला इक्तदार जो कायम हुआ वो बनी उमैया का था। इस्लाम आने के बाद जो पहली बाकायदा हुकूमत फॉर्म हुई वो बनी उमैया की थी। बनी उमैया हमेशा से दुश्मन इस्लाम रहे, दुश्मन रसूल रहे, उनकी खानदानी दुश्मनी थी रसूल के घराने से। और हमाया हमने रसूलुल्लाह की पैदाइश के पहले से, रसूलुल्लाह की विलादत के पहले से उनकी खानदानी दुश्मनी बनी हाशिम और बनी उमैया में थी। बहुत पुरानी बात है। जब अल्लाह ने रिसालत उज़्मा भी बनी हाशिम को दे दी तो बनी उमैया गुस्से में पागल हो गए और उन्होंने हर मुखालिफत की। इसमें उन्होंने 20 बरस बहुत जम के मुखालिफत की जिस कदर कर सकते थे और रसूल के कत्ल की बहुत कोशिशें की और बहुत लश्कर कशी की, लेकिन जब वो उसमें कामयाब न हुए तो अपनी जान बचाने के लिए मुसलमान हो गए। और हमाया इस्लाम में जबरदस्ती नहीं है। फतह मक्का के दिन रसूल उनकी गर्दनें उड़वा सकते थे मगर रसूल ने ऐसा नहीं किया। क्यों नहीं किया? अगर बादशाह होते तो गर्दनें उड़वा देते। वो रसूल थे। रसूल में और बादशाह में फर्क होता है। बादशाह हालात कंट्रोल करता है, रसूल दिमाग कंट्रोल करता है। मुसलमानों की लश्कर कशियों ने और मुसलमानों के मुल्क फतह करने के जज्बे ने इस्लाम के दामन पर एक धब्बा लगाया है, इस्लाम विद सोर्ड, यानी इस्लाम तलवार के जोर पर फैला, इस्लाम तलवार के जोर पर फैला। मैं अक्सर और बेशतर मजलिसों में गिबन का ये जुमला कोट करता हूं कि मोहम्मद सोर्ड इन वन हैंड एंड कुरान इन दी अदर, इरेक्टेड हिज थ्रोन ऑन द रुइंस ऑफ रोम एंड ऑफ क्रिश्चियनिटी। मोहम्मद ने एक हाथ में कुरान दूसरे में तलवार लेके अपने इख्तदार को वसी किया रूम और ईसाइयत के खंडरात पर। ये गिबन ने लिखा है, बड़ा मशहूर राइटर है, बहुत दुनिया में उसकी किताब पढ़ी जाती है आज भी। मोहम्मद विद द सोर्ड इन वन हैंड एंड कुरान इन दी अदर, एक हाथ में तलवार दूसरे में कुरान। हमने कहा कि गिबन हमारा रसूल रसूल रहमत था, उसने कभी तलवार नहीं उठाई। मैदान जिहाद में खड़ा जख्म खाता रहा मगर तलवार नहीं निकाली, कैसे लिख दिया तुमने? उन्होंने कहा हमसे क्यों बिगड़ते हो, हमसे क्यों लड़ते हो, तुम जिस शक्ल से आए वो हमने लिख दी। मालूमात तस्वीर होती है मुसलमान की, नाम लिखा जाता है मोहम्मद का। सलावात भेज दें मोहम्मद वाले। तो अजीजान गिरामी, हम अपने घर में बैठ के जो भी चाहे कह लें और खुश हो लें, लेकिन ये गिबन की किताब जो है ये मिलियंस की तादाद में दुनिया में छपी है और ट्रिलियंस की तादाद में इंसानों ने पढ़ी है। और उसके अंदर ये जुमला लिखा हुआ है विद द सोर्ड इन वन हैंड एंड कुरान इन द अदर।
एक हाथ में तलवार दूसरे में कुरान लेके। अब रह गया जहां तक इस मसले के सवाल है कि ये है क्या, तो हमसे बेहतर कोई नहीं बताएगा। रसूल उम्मत के दोनों हाथ मसरूफ करके गए थे, एक में कुरान था, दूसरे में दामन अहले बैत था। अहले बैत का दामन छोड़ा, खाली हाथ में तलवार आ गई। गिरामी, ये हमारी हरकतों से तस्वीर रिसालत बिगड़ी। विद द सोर्ड इन वन हैंड एंड कुरान इन द अदर, इरेक्टेड हिज थ्रोन ऑन द रुइंस ऑफ रोम एंड ऑफ क्रिश्चियनिटी। और मैं कहूं गिवन, तुमने यूरोप से देखा दूर से, तुम्हारी समझ में एक हाथ में तलवार एक हाथ में कुरान आया। हमने करीब से देखा है, कुरान नहीं है, जुजदानों में पत्थर हैं। सलावात भेज दें मोहम्मद। सरवर कायनात की सीरत को लोगों ने बिगाड़ने की कोशिश की, और इस सिलसिले में यह बात मशहूर की गई कि उनका खानदान माजल्ला माजल्ला काफिरों का खानदान था। मुझे इस चीज से इख्तिलाफ है। बनी उमैया ने अपने बुजुर्गों के कुफर को छिपाने के लिए रसूलुल्लाह खानदान को काफिर कहा, वरना रसूल का खानदान मोमिनों का खानदान है। अब मैं आपको दलील के तौर पर, देखिए मेरा काम बात को पहुंचा देना है, अब कोई आदमी उसको एक्सेप्ट करे या ना करे ये उसका अपना फेल है, समझे आप। और दीन में मजहब में कहीं भी ज्यादती नहीं है कि हम तलवार लेके या असलहा लेके किसी पर जुल्म करें कि नहीं मानो। ये हमारा काम वमा अलैना इल्लल बलाग, हमारा काम ये नहीं है बस हम पहुंचा दें। तो कुरान पाक की दो आयतें मेरे सपोर्ट में है, मैं आपको दो आयतें सुनाता हूँ कि रसूलुल्लाह का खानदान मोमिन खानदान है। एक जगह अल्लाह ने इरशाद फरमाया अपने रसूल के लिए, व तकल्लुबका फिस साजिदीन, ये कुरान की आयत है, व तकल्लुबका फिस साजिदीन, ए हबीब हमने आपकी नस्ल के उलटने पलटने को, यानि माँ से बाप और बाप से माँ और माँ से बाप और बाप से माँ, हजरत आदम से लेके अगर आप अपने तक सिलसिला बनाइए तो एक लाइन बन जाएगी, है ना, एक बाप एक माँ, एक बाप एक माँ, एक बाप एक माँ, एक बाप एक माँ। तो ये किसी इंसान के वजूद का अपने आबा के सिलसिले से गुजरना, इसको अरबी में तकल्लुब कहते हैं, इसको अरबी में तकल्लुब कहते हैं। व तकल्लुबका फिस साजिदीन, ए हबीब हमने आपकी नस्ल के उलटने पलटने को सजदा करने वालों में रखा। सजदा करने वालों में रखा, इसका मतलब यह है कि सिलसिला रिसालत
हजरत आदम से लेके हजरत अब्दुल्ला तक जहां जहां भी चला वो सब अल्लाह को सजदा करने वाले थे। और अजीजाने गिरामी, मैं एक ऐसी बात अर्ज करूं जो बिल्कुल कॉमन सेंस की है और उसके अंदर हर आदमी आसानी से समझ लेगा। मुझे मजलिस पलते पलते किसी आयत को देखने की जरूरत पड़ी कि कुरान पाक में मैं आयत देखूं, याद नहीं आ रही थी तो मैंने कहा मैं कुरान में देख के सुनाता हूं आपको। कुरान पाक उस दीवार के पास जो अलमारी रखी थी उसमें रखा था। मैंने कहा कि प्लीज वहां से कुरान मुझे भिजवा दीजिए, यहां से यहां तक लोग बैठे हुए हैं। एक शक्ल तो यह है कि एक ही आदमी कुरान हाथ में लेके सारे मजमे को चीरता फाड़ता यहां तक आए, और एक शक्ल यह है कि वहां जो साहब दीवार से लगे बैठे थे उन्होंने कुरान उठाया और अपने आगे वाले को दिया, उन्होंने अपने आगे वाले को दे दिया। इस तरीके से एक लाइन गई जो हाथों से होता हुआ कुरान यहाँ आ गया। तो ये लाइन नहीं, बहसियत मुसलमान मैं ये मानने पर मजबूर हूं सब पाक आदमी बैठे थे। गिरामी सोचने के काबिल बात है कि हम गुनाहगार अल्लाह के गंदे बंदे अगर इतना शऊर रखते हैं कि कुरान जब ही हाथ में लें जब हम पाक हों तो क्या अल्लाह नूरे मोहम्मद काफिरों से भेज देगा? तो मेरे दोस्तों अगर रवायतें वहीं से ली जाएं जो बनी उमैया के टुकड़े तोड़ के रवायतें लिखते थे तो फिर आपको कुछ ऐसा ही मटेरियल मिलेगा। इसलिए कि रिश्ते हराम जुरते हकोई छीन लेता है। लेकिन अगर आप हमारे पास आइएगा तो हम आपको बताएंगे अपने इस कॉल की तस्दीक, और जो तकरीर मैंने की है अभी इतनी देर इसकी तस्दीक भी सुन लीजिए, और वो सब गवाही देंगे जो जियारत पढ़ते हैं कि अशहदु अन्नका कुंता नूरन फिल असलाब शामिखा वल अरहाम अल मुतहरा वलम तुनजिस कल जाहिलियत बि अंजासहा वलम तुलबिस कल मुदलहमात सियाबहा। मैं गवाही देता हूं कि आप नूर थे असलाब बुजुर्ग असलाब में और पाकीजा अरहाम में, और जाहिलियत की नजासतें आपको छू न सकें और बुराइयां आपसे मसला हो सकें, यहां से वहां तक सिलसिला है नूर चलता रहा। सलावात भेज दें मोहम्मद। ये ना मैं अपनी तरफ से पढ़ रहा हूं ना जज्बाती तकरीर, बल्कि इसका सबूत मैंने आपको सुनाया। तो अजीजान मोहतरम एक आयत तो ये है, इसमें अल्लाह ने अपने हबीब से इरशाद फरमाया व तकल्लुबक फि साजिदीन, हे हमारे हबीब हमने आपके नस्ल के उलटने पलटने को, हमने आपके सिलसिले नसब को सजदा करने वालों में रखा। अब आइए दूसरी आयत सुनिए। दूसरी आयत में इरशाद होता है कि लकद मन अल्लाह अलल मोमिनीना इस बास अफीहिम रसूलम मिन अनफुसिहिम यतलू अलैहिम आयातिही व युज़क्कीहिम व युअल्लिमहुमुल किताब वल हिक्मा।
لقد من اللہ علی المومنین, یہ دوسری آیت ہے قرآن کی, اللہ نے مومنین پر یہ احسان کیا ہے, اللہ نے مومنین پر یہ احسان کیا ہے, لقد من اللہ علی المومنین, اللہ نے مومنین پر یہ احسان کیا ہے, اس بعث فیہم رسولا, کہ انہی میں سے ایک کو رسول چنا ہے, کن میں سے, لقد من اللہ علی المومنین, اللہ نے مومنین پر یہ احسان کیا ہے, اس بعث فیہم رسولا, کہ انہی میں سے ایک کو رسول چنا ہے, کن میں سے چنا ہے, مومنین میں سے, کافروں میں سے نہیں, مشرکوں میں سے نہیں, بت پرستوں میں سے نہیں, مومنین پر یہ احسان کیا ہے کہ انہی میں سے ایک کو رسول چنا ہے, من انفسہم, جو ان کے نفسوں میں سے ہے, یہ عربی میں لفظ نفس وہاں استعمال کرتے ہیں جہاں بہت زیادہ کلوز ہونا اور بہت زیادہ قریب ہونا مراد ہوتا ہے, جس کو ہماری اردو میں ایک جان دو قالب کہتے ہیں, ان جگہ پر عربی میں لفظ نفس استعمال ہوتا ہے, اور یہ لفظ نفس کے استعمال سے آپ واقف ہیں, میں خالی متوجہ کر دوں, انفسنا و انفسکم, ہم اپنے نفسوں کو لائے تم اپنے نفسوں کو لاؤ, مباہلے کی آیت میں کہا گیا ہے کہ ہم اپنے نفسوں کو لائیں تم اپنے نفسوں کو لاؤ, تو لقد من اللہ علی المومنین, اللہ نے مومنین پر یہ احسان کیا ہے کہ اس بعض افیہم رسولا, کہ انہی میں سے رسول کو مبعوث کیا ہے, من انفسہم, جو ان کے نفسوں میں سے ہے. اب اس کے آگے رسول کی ڈیوٹیاں ہیں, یتلو علیہم آیاتہ ویزکیہم, آیات الہی کی تلاوت کرے, ان کے نفس کو پاک کرے, یعلمہم الکتاب والحکمہ, اور ان کو کتاب و حکمت کی تعلیم دے, وہ تو رسول کے فرائض میں داخل ہیں چیزیں, لیکن بنیاد جو بات مجھے عرض کرنا ہے وہ یہ کہ اللہ نے مومنین پر یہ احسان کیا ہے کہ ان میں سے ایک رسول چنا ہے. یہ قرآن کی دو آیتیں ہیں جو رسول کے خاندان کے ایمان پر مہر لگا رہی ہیں. قرآن کی ایک آیت بھی ہو تو بہت ہے, اب یہاں تو دو دو گواہ ہیں, تو اب خالی ابو طالب ہی کا ایمان نہیں رہ گیا, ابو طالب بھی مومن تھے, عبداللہ بھی مومن تھے, عبد المطلب بھی مومن تھے, ہاشم بھی مومن تھے, سب مومن تھے, اور ہمارے پاس ان کے مومن ہونے کے ثبوت ہیں, ہمارے پاس ان کے مومن ہونے کے ثبوت ہیں, اور خالی یہی نہیں ہے کہ یہ مومن تھے, یہ لوگ اولیاء اللہ میں تھے, خالی مومن نہیں تھے جیسے ہم عام مومن ہیں, نہ, یہ اولیاء اللہ میں تھے, ان کے رابطے ادھر سے تھے. دلیل چاہیے, تاریخ سے لیجئے, خانہ کعبہ کے تبرکات اور چشمہ زمزم غائب ہو گیا تھا ایک لڑائی کے موقع پر, تاریخ لکھتی ہے کہ عبد المطلب اپنی جوانی میں ایک دن آئے خانہ کعبہ کے سامنے مزدور لیے ہوئے, اور انہوں نے کھدوانا شروع کیا وہاں, کہ یہاں کھودو, تاریخ لکھتی ہے کافر جمع ہو گئے اور کہنے لگے کہ ہم نہیں کھودنے دیں گے, اس سے ہمارے بتوں کی توہین ہوتی ہے, یہ تاریخی واقعہ ہے, چونکہ علی سے بہت پہلے کا ہے اس لیے لکھ گئی تاریخ, رسول کا خالق کا احترام نہ تھا, ارے نمازیں ہوتی, عید
मजदूर लिए हुए आए, कहने के यहाँ खोदो, खाने काबा के गेट के सामने है। तो तारीख लिखती है काफिर जमा हो गए, कहने लगे हम नहीं खोदने देंगे। सवाल ये लफ्ज काफिर नहीं लिखना चाहिए तारीख को, तारीख को लिखना चाहिए था लोग जमा हो गए। मैं मुसलमान हूं, यहां मस्जिद के आगे कोई गड़ा खुदवा रहा हूं, तो ये कहना सही नहीं है कि मुसलमान जमा हो गए। मैं खुद मुसलमान हूं, आप कहिए लोग जमा हो गए, नमाजी जमा हो गए। मुसलमान का टर्म वहां इस्तेमाल होगा जहां कोई हिंदू खुदवा रहा हो, और हिंदू जमा हो गए वहां होगा जहां कोई मुसलमान खुदवा रहा हो। काफिर जमा हो गए तो इसका मतलब जो खुदवा रहा था वो काफिर नहीं था। उनका हम नहीं खोदने देंगे, क्यों नहीं खोदने दोगे? क्या इससे हमारे बुतों की तौहीन होती है? तो जब काफिर की थिंकिंग ये है कि बुतों की तौहीन होती है, तो अगर अब्दुल मुत्तलिब काफिर थे तो उनकी भी तो वही थिंकिंग होना चाहिए थी कि बुतों की तौहीन होती है, वो क्यों खुदवा रहे हैं? साहब जब लोगों ने कहा हम नहीं खुदने देंगे तो उन्होंने कहा मैं तो खुदवाऊंगा, वो बिगड़ गए। उनका मैं तो खुदवाऊंगा, और उसके बाद उन्होंने कहा कि मेरे कौम कबीले वालों असलहे लगा के चले आओ। उन्होंने आवाज दी कि मेरे कबीले वालों असलहे लगा के चले आओ, इसलिए कि मैं तो खुदवाऊंगा। यानी असलहे लगा के चले आओ का मतलब ये कि झगड़ा होगा तो हम झगड़ा भी करेंगे। भाई असलहे लगा के चले आओ का मतलब क्या है? कि अगर ताकत के जोर पर रोका जाएगा तो हम रुकेंगे नहीं। का असलहे लगा के चले आओ इसलिए कि मैं तो खुदवाऊंगा, इसलिए कि मुझे हुक्म दिया गया है। सवाल यह पैदा होता है कि हुक्म किसने दिया है? वहां कोई बादशाह था नहीं जो हुक्म दे, सरदार यही थे। बुत किसी को हुक्म देता नहीं। और उसके बाद वो खोदा गया तो तबर्रुकात काबा बरामद हुए, और चाहे जमजम निकलाओ, वो एक लंबी कहानी है, मुझे उसको दोहराना नहीं है इस वक्त आपके सामने। लेकिन मुझे जितना अर्ज करना था वो ये था कि ये लोग अल्लाह के वली थे, औलियाउल्लाह थे, खजाने खुदा में थे। ये सिलसिले में अल्लाह ने अपने रसूल को भेजा है, और इनको मशीयत के राज मालूम थे। बीबी आमिना ने वक्त विलादत सरवर कायनात आयत इलाही का मुशाहिदा किया। इसी तरीके से और तारीख के अंदर बहुत सारे वाकयात मिलते हैं। ये हुजूर की आमद के वक्त दुनिया के सामने आए हैं, तो पहली बात जो इस सिलसिले में वाज़ेह होना चाहिए वो रसूल का ख़ानदान है। रसूल का ख़ानदान मोमिनों का ख़ानदान था, मुसलमानों का ख़ानदान था, मुवहिदीन का ख़ानदान था। अब आप ऐसा इस्लाम जैसा आपके पास है वैसा ढूंढिए, तो रसूल के आने से पहले वैसा इस्लाम तो था नहीं। देखिए बात समझ लीजिए मामले को, आपके पास जो इस्लाम है ये मजहब की मोस्ट डेवलप्ड फॉर्म है। ये नमाज कहाँ पढ़ते थे? ये नमाज एक तरह की नहीं होती है, आप भी कई तरह की नमाजें पढ़ते हैं। पंजगाना नमाज में तीन तरह की नमाज पढ़ते हैं आप। ईद की नमाज अलग है, जुमे की नमाज अलग है, जलजले की और चांद सूरज ग्रहण की नमाज अलग है, मैयत की नमाज अलग है, सबके तरीके अलग हैं। नमाज थी अब जिस शक्ल में भी हो, रोजा था जिस फॉर्म में भी हो, जो अल्लाह को मानता हो, उसकी वहदानियत का कायल हो, जुल्म न करता हो, गुनाहगारी से बचता हो, वो मुसलमान है। चुनाचे जनाब जाफर का ये इरशाद
तारीख के कलेजे में महफूज है कि मैंने दौरे जाहिलियत में भी कभी किसी बुत को सजदा नहीं किया, कभी शराब को हाथ नहीं लगाया, कभी बदकिरदारी की तरफ नजर उठा के नहीं देखा। ये जनाबे जाफर का इरशाद। तो अज़ीज़ाने गिरामी, ये वो लोग हैं कि जिनके किरदार की कस्में खाई जाती हैं और जिनकी पाकिजगी अमल और जिंदगी की पाकिजगी हर जमाने में काबिल तारीफ रही है, ये रसूल का खानदान है। हाँ, हम मुसलमान हैं असली। अब क्या गड़बड़ है ये मैं पढ़ चुका हूं इसके पहले भी कि एक टेक्निकल मामला है। एक शख्स होता है जिसका नाम है रावी, इसके पास होता है एक मोटा सा रजिस्टर, जो इस्लाम लाता है उसका नाम लिख लेता है। रसूल के खानदान वालों के नाम की एंट्री उसमें नहीं थी, लिहाजा रावी ने फैसला किया कि ये काफिर हैं। हालांकि मुसलमानों के नाम तो लिखे जाते हैं मगर वो जो नए मुसलमान होते हैं, जो खानदानी मुसलमान होते हैं उनके नाम नहीं लिखे जाते हैं। हमने लोगों को देखा है, किसी मदरसे का सर्टिफिकेट है, किसी खानकाह का सर्टिफिकेट है, किसी जगह का सर्टिफिकेट लिए हुए आए, कोई मौलाना है, मस्जिद का पेश नमाज है कहीं के, इमाम जुमा हैं, उनका सर्टिफिकेट है कि फुला ने हमारे सामने बेजबरो इकरा इस्लाम कबूल किया और मैंने इसका इस्लामी नाम ये रखा, और ये सब कहते देखिए मैं मुसलमान हो गया हूँ अक्टूबर के महीने में, तो सर्टिफिकेट पर डेट पड़ी हुई है। तो आप उसका सर्टिफिकेट देख के आपने कहा था साहब आप जो आइए बम्बई तो आपने मुसलमान होने का भी सर्टिफिकेट लेते आइए, मेरे पास नहीं है, मैं मुसलमान घर में पैदा हुआ हूँ, मेरे पास सर्टिफिकेट नहीं है। उनका ठीक है आप पास न सही अपने वालिद का रखा हो लेते आइएगा, ना मेरे वालिद के पास था, ना मेरे दादा के पास था, ना मेरे परदादा के पास था, हम सब मुसलमान खानदान के हैं, हमारे क्या सर्टिफिकेट नहीं होता है। रसूल का घराना पैगंबरों का घराना था, पैगंबरों का घराना था साहब, हजरत इब्राहिम हजरत इस्माइल का खानदान था, इसमें कहां सर्टिफिकेट होता है मुसलमान होने का। तो बाप दादा परदादा सगा दादा सब उस जमाने से मुसलमान चले आ रहे हैं। हाँ, हम मुसलमान जरूर हैं और हमारा पूरा खानदान मुसलमान है, जहां शादी हुई वहां भी मुसलमान थे सब, रिश्तेदारी है वहां भी मुसलमान है सब, ननियाल ददियाल ससुराल समझियाने सब मुसलमान हैं। अब अगर हम कहीं कहें कि हम बचपन में अपने दादा के साथ जा रहे थे और आप पूछिए कि दादा आपके मुसलमान थे, आप यकीन मानिए हम ये समझेंगे हमें गाली दे दी उनका। हम अपने चचा से हमने बात सुनी कि आपके चचा क्या मुसलमान थे, ये हम लोग का दस्तूर नहीं है पूछने का, ये हमारे खानदानों में इस तरह से पूछने का दस्तूर नहीं है। लेकिन हम चूंकि मुसलमान हैं लिहाजा हम में इतना कलेजा भी है कि अगर हमारे खानदान का कोई आदमी काफिर हो जाए तो हम कहेंगे वो हमारे रिश्तेदार जरूर हैं मगर धोखा न खाइएगा वो काफिर हो गए हैं। मुस्लिम खानदान का एक आदमी काफिर हो गया तो कुरान में सूरा आ गया तब्बत यदा अबी लहब मत सलावात भेज दें मोहम्मद।
तो तारीख की एक धांधली तो यह है कि रसूल के खानदान पर इल्जाम लगाया, दूसरी धांधली यह है कि जिसको खुदा ने कुरान के इल्म का हामिल बना के भेजा था उस पर यह इल्जाम लगाया कि वो लिखना पढ़ना नहीं जानता था। है सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह, यानी खुदा की कसम जिसको उर्दू में हमारे क्या मसला कि उल्टी गंगा बह रही है, उल्टी गंगा, तो मुसलमान कौम जो है ये बनी उमैया की मोहब्बत में उल्टी गंगा बहा रही है। देखिए मुसलमानों के अलावा जो मजहब हैं, चाहे वो हिंदू मजहब हो, चाहे वो ईसाई मजहब हो, चाहे वो यहूदी मजहब हो, जो भी हो, अपने लीडरों को वो जितने हैं उनसे ऊंचा बना के पेश करते हैं। हजरत ईसा अलैहिस्सलाम बहुत काबिल एहतराम हैं और जो उनको न माने वो मुसलमान नहीं। उलुल अज़्म साहिब किताब व शरीयत नबी हैं, लेकिन इसके बावजूद भी ईसाई हमसे खुश नहीं है, इतने पर उनको तसल्ली नहीं है। वो कहते हैं खुदा का बेटा तो कहो, खुदाई में शरीक तो करो, खाली नबी कह देने से क्या होता है, समझे आप? तो मालूम है हर फिरका अपने बुजुर्ग को अपनी हद से आगे बढ़ा रहा है जोश मोहब्बत में। सदके जाइए फरजंदा ने तौहीद के, अपने नबी को जो नूरानी है अपना जैसा बना के बराबर ला रहे हैं। अब सुनिए तारीख की दूसरी गलत फहमी, पढ़ना लिखना नहीं जानते तो उम्मी थे। उम्मी मीन्स इलिटरेट जी, हालांकि कुरान में जिन मानों में उम्मी इस्तेमाल हुआ है वो माने दूसरे हैं। उम्मी माने मक्के वाला, उम्मुल कुरा वाला, मक्के का नाम है उम्मुल कुरा। वल्लज़ी बअसा फिल उम्मीयीन रसूलन, अल्लाह वो है जिसने मक्के वालों में एक रसूल मबूस किया। लेकिन उलमा इस्लाम ने जो ट्रांसलेशन किया है उम्मी का वो जाहिल किया है, इलिटरेट, समझे आप? ये मैं खोल खोल के इसलिए पढ़ रहा हूं कि बच्चे अच्छी तरह समझ लें, समझे आप? वो अल्लज़ी बअसा फिल उम्मीयीन रसूलन, कहते हैं कुरान में लिखा है, देखिए हमने भी देखा है कुरान में लिखा है, उम्मुल कुरा वालों में मक्के वालों में एक को रसूल मबूस किया है। आपका ख्याल ये है कि जाहिलों में किया है। अच्छा हम इस पर भी कंप्रोमाइज पर राजी थे कि भाई सब जाहिल थे, ये नहीं थे जाहिलों में थे मगर ये खुद आलिम थे, इस पर बात तय हो जाए कि जो गिर्दोपेश का माहौल था वो तो जाहिल थे मगर ये खुद पढ़े लिखे थे आलिम थे। कहेंगे नहीं नहीं, वो अरबी ग्रामर के हिसाब से नहीं होता, मौली साहब को ग्रामर याद आ गया। रसूल मिनहुम, देखिए मिनहुम भी तो है, इसका मतलब समझिए। वो हमको अरबी ग्रामर पढ़ाने लगे। अच्छा अब असलियत क्या है? असलियत मियाँ ये है कि रसूल को अपना जैसा समझा, अपना जैसा समझा। अब इनके दिल की तमन्ना ये थी कि ये बचपने में रसूल को देखते कि तख्ती हाथ में है, दो तीन कलम जेब में लगे हैं, इधर बैठे लिब्बे पढ़ रहे हैं, इधर बैठे तख्ती लिख रहे हैं, तो कहते हाँ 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 हमने देखा है, पढ़े हुए हैं। यह मंजर इन्होंने देखा नहीं, यह मंजर इन्होंने देखा नहीं, ये कह उठे वे पढ़े लिखे हैं, वे पढ़े लिखे हैं। सवाल ये है कि रसूल को पढ़ाएगा कौन?
किस मदरसे में पढ़ेंगे ये। अब सुनिए, चंद मिनट बस आज यही बयान होगा, उसके बाद मजलिस तमाम हो जाएगी इंशाल्लाह, कल आगे बढ़ेगी मजलिस। देखिए साहब, दुनिया में इल्म नापने का एक तरीका ये भी है कि अगर कोई किसी बहुत बड़े आदमी का शागिर्द है तो उसके भी इल्म का एक दबदबा बनता है। मिर्जा गालिब उर्दू लिटरेचर का बहुत बड़ा नाम था, हैं? अगर किसी ने मिर्जा गालिब से उर्दू पढ़ी है तो खामखा उसकी एक धौस होगी, तो उस्ताद गालिब के शागिर्द। शेक्सपियर अंग्रेजी लिटरेचर का एक बहुत बड़ा नाम है, जॉनसन अंग्रेजी लिटरेचर का एक बहुत बड़ा नाम है। अगर किसी ने शेक्सपियर या जॉनसन से अंग्रेजी पढ़ी है तो खामखा उसका दबदबा होगा। या उस्ताद बहुत बड़ा हो तो शागिर्द का दबदबा बनता है, या शागिर्द बड़ा नाम कमा ले तो उस्ताद का दबदबा बनता है। आप में से बहुत से लोग वाकिफ होंगे, उर्दू के एक मरसिया निगार शायर गुजरे हैं मीर जमीर, वो उस्ताद थे मिर्जा दबीर के, और मिर्जा दबीर बहुत बड़ा नाम है, अनीस के बराबर का नाम है उर्दू लिटरेचर में मरसिए में, मिर्जा दबीर। तो आज तक मीर जमीर की वाहवा इसलिए है कि उस्ताद दबीर थे। तो यह शागिर्द इतना बड़ा हो जाए तो उस्ताद का दबदबा बनता है, या उस्ताद बहुत बड़ा हो तो शागिर्द का दबदबा बनता है। मेरे रसूल के इल्म को दोनों तरह नाप लो, खुदा के शागिर्द हैं, अली के उस्ताद हैं। सामने की बिल्कुल, दुनिया में आज आलम इस्लाम में इल्म अली के डंके बज रहे हैं, और मौला अली की शख्सियत के चाहने वाले भी हैं, मुखालिफ भी हैं, सब कुछ हैं, उनके इमाम हैं कि नहीं हैं, मासूम हैं कि नहीं हैं, खिलाफत में उनका कौन सा नंबर है, ये सब चीजें अपनी जगह के ऊपर, लेकिन यह कि उनके इल्म से कोई इनकार करने वाला नहीं है। और उसकी एक वजह है, अली के इल्म से इनकार नहीं किया जा सकता। क्यों नहीं किया जा सकता? अगर कोई गैर नॉन मुस्लिम हमसे आके ये सवाल करे कि रसूलुल्लाह का वो ज़माना जब हुजूर तशरीफ़ फरमा थे और सहाबाए किराम हुजूर के गिर्द बैठते थे और इल्म व इरफान की बारिश होती थी, तो उस ज़माने के बुजुर्गान इस्लाम की कोई रिटन यादगार आपके पास है? वो
वो असहाब रसूल का तबका जो हुजूर की खिदमत में बैठता था और आपसे कसबे फैज करता था, उनकी कोई यादगार है उस जमाने की जब आपके हुजूर थे इस दुनिया में? उस जमाने की कोई यादगार है जो हम आज देखें? और माल उस जमाने का हो तो यकीन मानिए आप, या तो आपको कुरान मिलेगा, मगर कुरान का ताल्लुक खुदा और रसूल से नहीं है, वो अल्लाह वो रसूल और अली से नहीं है। कुरान का ताल्लुक रसूल और अली से नहीं है, वो कलाम खुदा है। तो या तो उस जमाने की यादगार आपको कुरान मिलेगा, या हदीस नबवी मिलेगी जिससे इस्लाम समझने में और कुरान समझने में मदद मिलती है। तो कुरान अल्लाह का कलाम है, हदीस रसूल का कलाम है। सवाल ये कर रहा है वो आदमी कि जो रसूल की बज़्म में बैठते थे उनकी कोई यादगार है? तो अजीजों ढूंढ डालिए सिवाय नहजुल बलागा के, जमाने की किताबें रखी जाएं एक मेज के ऊपर तो आपको तीन ही किताबें मिलेंगी, ये कुरान है, ये कलाम खुदा है, ये हदीस है, ये कलाम रसूल है, ये नहजुल बलागा है, ये कलाम अली है। अब अगर ऐसे मौके पर मेरा कलमा पढ़ने को दिल चाहे बताइए क्या हो? तो अज़ीज़ान गिरामी यह है मसला कि क्या करें हम, ला इलाहा इल्लल्लाह कुरान पर हाथ रख के, मोहम्मद रसूलुल्लाह हदीस पर हाथ रख के, अलीयुन वलीउल्लाह, अली इतने बड़े स्कॉलर और इतने बड़े आलिम कि जिनके इल्म की 1400 बरस से दुनिया में धाक है और दबदबा है। सवाल ये पैदा होता है कि अली ने पढ़ा किससे था? अरब में किसी ने दावा किया कि हमने अली को पढ़ाया है? किसी खानदान ने बताया कि अली हमारे क्या लिखना पढ़ना सीखते थे? किसी ने कहा कि हमने अली को तालीम दी है? अरब जरा जरा सी बात पर फख्र करते थे, इतने बड़े स्कॉलर थे अली, इतने बड़े आलिम थे। जिस खानदान में दो हर्फ भी पढ़े होते वो हमेशा फख्र करता कि वो साहब हो गए इतने बड़े, वो ठीक है, लेकिन इब्तिदा हमारे घर से हुई थी, बिस्मिल्लाह हम लोगों ने कराई थी, लिखना पढ़ना शुरू में हमने सिखाया था हमारे दादा ने। तो अली के इल्म के डंके बज रहे हैं,
इल्म बगैर पढ़े आता नहीं, कोई अली के उस्ताद होने का दावा करता नहीं। तो हमने कहा अली से पूछो, कोई तो बोलेगा नहीं, अली बताएंगे। तो हमने अली से पूछा, या अली ये बताइए कि आप पास जो इतना इल्म आया तो आपने किसने पढ़ाया जो आप पास इतना इल्म आ गया? तो उन्होंने कहा दो दफा आपने उस्ताद का नाम बताया और एक ही नाम बताया दोनों दफा। एक दफा फरमाया कि अल्लमणि रसूलुल्लाह अल्फबाब, रसूलुल्लाह ने मुझे 1000 दरवाजे इल्म के सिखाए, हर दरवाजे से मैंने 1000 खोल लिए। खैर वो उनकी जहानत, मगर ये तो उन्होंने एक्सेप्ट किया कि मुझे 1000 दरवाजे इल्म के रसूलुल्लाह ने सिखाए। दोबारा फिर उन्होंने कहा नाम लिया तो वही नाम लिया कि जक्कनी रसूलुल्लाह, जक्कन जक्का, रसूलुल्लाह ने मुझे इल्म इस तरह भराया जैसे परंदा अपने बच्चे को दाना भराता है। चलिए बज़ाहिर मसला साफ हो गया कि अली इतने बड़े आलिम थे तो इसलिए थे कि उनको रसूलुल्लाह ने पढ़ाया, मगर मेरे यहाँ मसला नहीं साफ हुआ। मैं अभी वहीं के वहीं हूँ, मैं चक्कर में फंसा हूँ, इसलिए कि अली के इल्म के डंके बज रहे हैं, अली की उस्तादी का कोई दावा नहीं करता। अली ने बताया कि मुझे रसूलुल्लाह ने पढ़ाया, उम्मत कहती है रसूल खुद बेपढ़े लिखे थे। तो बेपढ़ा लिखा आदमी किसी को इतना कैसे पढ़ा देगा कि वो अली बन जाए? आज़ीज़ाने गिरामी, ये सारे मसले हैं तारीख के अंदर जो उलझे हुए हैं। तो अब इंशाल्लाह बात कल आगे बढ़ेगी और इल्म रसूल के ताल्लुक से मैं कल अर्ज करूंगा, आज बात नामुकम्मल रह गई। लेकिन आज अर्ज करूंगा, बहुत सी बातें हैं, बहुत से दिल में कांटे चुभे हैं, वो सब आगे आगे आन के बयान होते जाएंगे। आज तो सिर्फ इतना कि ये भी तहकीक तलब मसला है कि ये बात रसूल के लिए कि अल्लाह ने जाहिलों में से एक जाहिल को रसूल बना दिया, ये सही है कि गलत है, क्या है इसकी असर नौ तहकीक होना चाहिए। इसलिए कि ये जुरत गुफ्तार और ये जुरत इजहार और ये जुरत तहकीक हमें करबला से मिली। आप यकीन मानिए कि करबला ही वो है जिसने हक को हक और बातिल को बातिल कहना सिखाया। वो देखने में चंद आदमी थे लेकिन वो चंद आदमी नहीं थे। दर हकीकत हुसैन ने इत्र इंसानियत खींच लिया था। अगर एक मन गुलाब के फूल हों 40 किलो तो 40 किलो इत्र थोड़ी निकलेगा उसमें से। अगर एक मन गुलाब के फूल हों तो उसमें से चंद ग्राम इत्र निकलेगा, 100 ग्राम 200 ग्राम इत्र निकल आएगा। तो अदीदान ग्रामी सदियां गुजरती हैं तो एक वैसा नहीं पैदा होता, जैसे हुसैन ने 72 जमा कर लिए थे, बेमिसाल 72 थे जो करबला में हुसैन ने जमा किए। हमारी जानें निसार हो जाएं उन पर और हम कुर्बान हो जाएं करबला के उन नासिरों पर। हुसैन के बचपन के दोस्त हबीब इब्न मज़ाहिर, खत लिख के भेजा, मिन हुसैन इब्न अली इला रजुल फकी हबीब इब्न मज़ाहिर। हुसैन इब्न अली की तरफ से ये खत है मर्द फकी हबीब इब्न मज़ाहिर के लिए। खत आया, आंखों से लगाया, बोसा दिया। जोजा ने पूछा किसका खत है? कहा हुसैन। कहा क्या लिखा है? क्या नुसरत के लिए बुलाया? जमाना खराब था, बात कहते हर आदमी डरता था। जोजा पूछने लगी क्या इरादा है? कहा के अरे भाई मैं क्या। तब देखा जोजा ने कुछ इनको तरद्दुद है, कहा हबीब बड़े शर्म की बात है कि रसूल का नवासा बुलाए।
और तुम ना जाओ और अगर बात यही है तो अपनी तलवार मुझे दे दो, ये चादर ओढ़ के यहां बैठ जाओगे। हबीब रोने लगे, कहा मोमिना माफ करना, मैं ये नहीं समझता था कि हुसैन की मोहब्बत तेरे दिल में इतनी है। भला मैं वो न जाऊं, मैं तो सर के बल जाऊंगा। मैं डर रहा था कि मैं तुझसे कहूं जबान से निकल जाए तेरी और मैं गिरफ्तार हो जाऊं, न जा पाऊं। जाने की तैयारी की, कूफे की नाकाबंदी थी, अपने गुलाम को अपना घोड़ा दे के शहर के बाहर भेजा और उस तरह चले जैसे अपनी खेती वेती पर जाते थे। किसी सूरत से बचते बचाते जा रहे थे, दरख्तों की आड़ लेते हुए, छिपते हुए कि कोई देख न ले। तो जब वहां अपने घोड़े के करीब पहुंच के सुनगुन ली तो गुलाम कह रहा था कि ए घोड़े परेशान ना होना, अगर मेरे आका पर कोई मुसीबत आ गई और वो ना आ पाया तो तुझ पर सवार होके मैं चलूंगा। वह इतना सुन के चीख निकल गई, रोने लगे, कहा या अब्दुल्ला ये वक्त आ गया, अब गुलाम आपकी नुसरत की तमन्ना कर रहे हैं। अब गुलाम आपकी नुसरत की तमन्ना कर रहे हैं। कहा जा, मैंने तुझे राह खुदा में आजाद किया। खुश होकर गुलाम को आजाद कर दिया, घोड़े पर बैठे चले। जमाना खराब था, आदमी हर तरफ देख रहा है, देहने बाएं, कोई पीछा तो नहीं कर रहा है, कोई आ तो नहीं रहा है। थोड़ी दूर चले थे कि ऐसा लगा जैसे कोई पीछे दौड़ रहा है। मुड़ के देखा तो गुलाम चला आ रहा था। कहा तू कैसे आ रहा है? कहा चलिए चलिए, आप चलिए, जहां आप जा रहे हैं वहीं मैं चल रहा हूं। वहीं मैं चल रहा हूं जहां आप जा रहे हैं। उधर पड़े घोड़े से, कहा न तू गुलाम न मैं आका, हम दोनों हुसैन के गुलाम। आओ इसी घोड़े में बैठ जाओ, आहिस्ता चलेंगे कि जानवर को तकलीफ ना हो, मगर तुम पैदल नहीं जाओगे। अपने साथ घोड़े में बिठाया और आहिस्ता आहिस्ता चले, यहां तक के करबला पहुंच गए। हुसैन इंतजार में थे, हबीब को देख के गले से लगाया। तारीख बताती है कि यह खबर खेमा अकदस में पहुंची कि हुसैन के बचपन के दोस्त हबीब आए हैं। एक दफा फिजा आई, कहा हबीब मुबारक हो, अली की बेटी ने सलाम कहा है, शहजादी जैनब ने तुम्हें सलाम कहा है। वो हबीब ये सुन के जमीन पर गिर के तड़पने लगे, खाक उठा के डाली सर पर, अरे मैं और मोहम्मद की नवासी सलाम करे। मैं कम गए हबीब असरे आशूर को आओ, जैनब का सर खुला है, भाई की मैयत पड़ी है, खेमों में शोले भड़क रहे हैं। वाह मोहम्मद वाली।